हर सुबह किसान अपनी खेत में काम करने आता था। वह हमेशा अपनी फसल देखकर खुश होता था, लेकिन एक दिन उसने देखा कि उसकी फसल से कुछ मक्के के दाने गायब हैं। किसान को शक हुआ कि कोई चोर उसके खेत से मक्का चुरा रहा है। अगले दिन वह पेड़ के पीछे छिप गया और नजर रखने लगा। तभी उसने देखा एक कावा अपनी चोंच में मक्के का दाना लेकर उड़ गया। किसान गुस्से में कावे के पीछे भागा। कावा उड़कर जंगल के एक पुराने पेड़ पर गया और वहां जाकर मक्के के दाने एक छोटे घोंसले में रख दिए। किसान धीरे से पास गया और देखा कि वहां एक बीमार चिड़िया बैठी थी। वही कावे की दोस्त थी। कावा हर दिन उसके लिए खाना चुरा कर लाता था ताकि वह भूखी न रहे। किसान की आंखों में आंसू आ गए। अगले दिन से वह खुद कुछ दाने अलग निकालकर पेड़ के नीचे रख देता ताकि कावा उन्हें ले जा सके। कुछ दिनों बाद चिड़िया ठीक हो गई और दोनों फिर से साथ उड़ने लगे। किसान मुस्कुराया और बोला, अगर कहानी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।